हाय गाइस पुष्पक एजुकेशन यूट्यूब चैनल तरफ पुणी थे समस्त को स्वागत करुच्ची। आज आम दशम श्रेणी इंग्राजी बहिर चैप्टर 3 रे थिबा पोएम द सॉलिटरी रिपर पढ़िबा, जार पोएट हेउछंती विलियम वर्ड्सवर्थ। तो यही पढ़िबा पूर्व आमे अबाउट द पोएट विषय जानिबा। William Wordsworth was born on 7th April 1770 in Cockermouth in the Lake District, England. तो विलियम वर्ड्सवर्थ 1770 मसीहा एप्रिल 7 तारिख रे इंग्लैंड रे थिबा लेक डिस्ट्रिक्ट रो कोकरमाउथ रे जन्म ग्रहण करथिले। ही इज रिगार्डेड एज ए वर्शिपर ऑफ नेचर। से प्रकृतिर जन पूजक हिसाब रे परिगणित हेउतिले। लव ऑफ नेचर इज ए मेजर थीम ऑफ हिज पोएट्री। तांको कवितार प्रमुख विषय वस्तु थिला प्रकृति प्रेम। ही रोट अबाउट ऑर्डिनरी मैन एंड वुमेन इन द लैंग्वेज ऑफ द ऑर्डिनरी पीपुल। से साधारण लोक मानकर साधारण भाषा रे कविता लिखुतिले, अर्थात आंचलिक भाषा रे कविता लिखुतिले। फॉर हिम पोएट्री इज द स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पावरफुल फीलिंग्स अराइजिंग फ्रॉम इमोशंस रिकलेक्टेड इन ट्रांक्विलिटी। तो तांको हिसाब रे कविता हेउछि सुंदर अनुभव गुड़िकर एक अविरत धारा प्रवाह, जहाँकि प्रशांतिर आवेगरु उत्पन्न हुए। He died at Rydal Mount and Gardens, United Kingdom on April 23, 1850। तो 1850 मसीहा एप्रिल 23 तारिख रे यूनाइटेड किंगडम रे थिबा राइडल माउंट एंड गार्डन्स रे तांकर मृत्युवरण होइतिला। In the present poem, The Solitary Reaper, Wordsworth depicts a solitary highlandlass, her sweet song and the profound effect of the song on him. The poem is one of Wordsworth's finest lyrics। तो यही कविता रे वर्ड्सवर्थ गोटे पहाड़ी कन्या, एकाकिनी पहाड़ी कन्यार चरित्र को चित्रण करिसंती। तार मधुर स्वर प्रशस्त उपत्यका को प्रतिध्वनित करुथिला। आउ यही कविता हेउछि वर्ड्सवर्थकर सुंदरतम रचना मध्यरु गोटी। तापरे आमे लीड इन रे पढ़िबा। ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज जॉय फॉर एवर। सुंदर तृप्तिर अवसाद नहीं। सुंदर जिनस को जेते देखुतिले मध्य खुशी देई थाए। द सेनिक व्यू ऑफ ए पिक्चर्स क्यू साइड प्लेजेस आवर आइज। दर्शनीय स्थान रमणीय दृश्य आमर आखि को आनंदित करे। द हंटिंग मेलोडी ऑफ ए कुको सुदेश आवर सोल। कोयलीर कुहू कुहू गुंजरण आमर आत्मा को शांति प्रदान करे। ए सोलफुल टोन ऑफ ए सिंगर एम्यूजेस आवर हार्ट। गोटे गायकर आत्मस्पर्शी स्वर आमर हृदय को आमोदित करे। द मोमेंट वी टेक लीव ऑफ दिस साइट और साउंड दे अकर टू अस रिकरिंगली इन ए फ्लैशबैक। आओ जो मुहूर्त रे आमे एही दृश्य बा शब्द ठारू विच्छिन्न हो जाओ, ताहा आम स्मृति पटल रे
बारंबार उद्भासित हुए। वी कैन हार्डली पार्ट विथ देम, आमे केबे केबे बा क्वचित यही सब जिनस ठारू दूरे रहू बा विच्छिन्न हो। द वॉइस एंड द विजन हैव ए लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट ऑन अस। तो ये स्वर एवं दृश्य आम जीवन उपरे दीर्घस्थायी प्रभाव पकई थाए। दे कंटिन्यू टू बी ए पेरेनियल मेमोरी विथ अस, दे नेवर सीज टू बी। तो से स्वर हो बा दृश्य हो आम सहित चिरस्मरणीय स्मृति होई रहे, जार केबे अंत हुए नहीं। हैव यू एवर एक्सपीरियंस सच चार्मिंग ब्यूटी एंड म्यूजिक? तुम्हें केबे एहीपरी आकर्षणीय सौंदर्य आ आकर्षणीय संगीतर अनुभूति नहींछ कि? यू मस्ट हैव, तुम्हें निश्चित भाव में नहीं। वेल, लेट्स रीड द फॉलोइंग पोएम टू नोट हाउ द म्यूजिक ऑफ ए स्कॉटिश गर्ल exercised an everlasting impact on the mind of the poet William Wordsworth. चलो यही कविता माध्यम रे आमे पढ़िबा जे केमती गोटे स्कॉटलैंड रो झियोटे कवि विलियम वर्ड्सवर्थ उपरे दीर्घस्थायी हिसाब रे किपरि भाव रे प्रभाव पकाई। এই কবিতাটি পড়া পূর্বর মু কহিদৌছি যে আউ গোটে ভিডিও অপলোড করছি, আও ইয়ার সবু কঠিন শব্দাবলী গুড়িকর অর্থ মু সেথিরে লেখি দেইছি, সমস্তে দেখি নেব। তো আমি আরম্ভ করিবা। বিহোল্ড হার সিঙ্গল ইন দ্য ফিল্ড, ইয়ন সলিটারি হাইল্যান্ডলেস, রিপিং এন্ড সিঙ্গিং বাই হরসেলফ, stop here or gently pass. Behold माने देखो, यन माने से ही, सॉलिटरी एकाकिनी, हाईलैंडलेस पहाड़ी कन्या, रिप माने अमल करिवा, जेंटली माने धीरे धीरे, पास माने अतिक्रम करिवा। तो वर्ड्सवर्थ एठारे कहिचंती बिहोल्ड देखो, हार ताकू देखो, सिंगल इन द फील्ड से बिलरे एकुटिया अच्छी, यन सॉलिटरी हाईलैंडलेस से ही एकाकिनी पहाड़ी कन्या। तो ये दृश्यटा होची स्कॉटलैंड रे थिबा पार्वत्य अंचल दृश्य, जोठारे एकाकिनी झीलटे निजे अमल करुछि। तो सेठारे जाउथिबा पथिक दल माननकु वर्ड्सवर्थ रिक्वेस्ट करछंती, अनुरोध करछंती जे रही जाओ, नहेले धीरे धीरे अतिक्रम करो। आउ से एकाकिनी पहाड़ी कन्या बिलरे काम करुछि, से किपरि भावरे गीत गाई गाई अमल करुछि, तार अनुभूति नियो। Alone she cuts and binds the grain and sings a melancholy strain. Oh, listen, for the vale profound is overflowing with the sound. Alone माने एकुटिया बा एकाकिनी, bind माने बांधिबा, grain माने शस्य, melancholy दुखद, strain माने हेला संगीत, vale माने उपत्यका, profound माने प्रशस्त, ओवरफ्लो माने प्रतिध्वनित हेबा। तो एलोन सी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रेन, से एकुटिया बा एकाकी से शस्य को काटुछि एवं बांधुछि। एंड सिंग्स मेलानकोली स्ट्रेन, एवं गोटे दुखदायक संगीत गाउछि। ओ लिसन, हे सुण, फॉर द भेल प्रोफाउंड इज ओवरफ्लोइंग विथ द साउंड, से झीर शब्द रे प्रशस्त उपत्यका प्रतिध्वनित हेउछि। अर्थात एठारे में विस्तार रे बुझिबा जे स्कॉटलैंड
पार्वत्य अंचल दे जाउथिबा पथिक मानंको कवि वर्ड्सवर्थ अनुरोध कर कहिसंती जे गोटे पहाड़ी कन्या जे कि एकुटिया अच्छी से एकाकिनी बिलरे काम करुछि आ गीत गाई गाई अमल करुछि टिके रही जाओ नहेले धीरे धीरे अतिक्रम कर जाद्वारा तुम से झीर गीत को अनुभव करि पारिबो। से केमती एकुटिया शस्य को काटुछि बांधुछि आउ सही समय रे से दुखदायक संगीत गान करुछि आउ तार से संगीतर स्वर रे सुप्रशस्त उपत्यका प्रतिध्वनित हेउछि। No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian saints. नाइटिंगेल माने हला गीत गाउथिबा एक पक्षी चांट वाले गीत गाइबा वेरी माने क्लांत बैंड्स वाले पथिक दल क्लांत पथिक दल ट्रावेलर्स माने हला यात्री सेडी हंट माने मरुद्यान अरेबियन सेंस अरबीय मरु प्रांतर। नो नाइटिंगेल डिड एवर चांट more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian saints. तो आरबीय मरु प्रांतर रे क्लांत पथिक दल मानकर विश्राम नेबा पाए छोट छोट मरुद्यान स्थाने स्थाने तैयारी करा जाई था आओ से मरुद्यान गुडी करे जेते बेले क्लांत पथिक दल विश्राम नियंती तांकर क्लांति को दूर करिया पाए नाइटिंगेल एक गीत गाउथवा पक्षी तार गीत रे क्लांत पथिक दलर क्लांति को दूर करे एवं तांको स्वागत करे। A voice so thrilling never was heard in springtime from the cuckoo bird breaking the silence of the seas among the farthest Hebrides. थ्रिलिंग माने हला रोमांचकर स्प्रिंग टाइम बसंत ऋतु समय साइलेंस माने नीरवता फारदेस्ट माने हला सुदूर हेब्रिडिस एक द्वीपपुंजर नाम। ए वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वाज हर्ड एते रोमांचकर गोटे शब्द केबे से शुणी नथिले। बसंत ऋतुरे कोइलीर से कुहू कुहू गुंजन ठारू मध्य आहुरी रोमांचकर से स्वर जो स्वर द्वारा समुद्रर नीरवता भंग हेउथिला एवं ताहा सुदूर हेब्रिडिस द्वीपपुंजर नीरवता को भंग करी से शब्द संपूर्ण द्वीपपुंजरे प्रतिध्वनित हेउथिला। अर्थात कवि एठारे वर्णना करिसंती जे बसंत ऋतुरे कोइली गाउथबा कुहू कुहू तान ठारू मध्य नाइटिंगेल र गीत ठारू मध्य से झियर स्वर आहुरी मधुर। बसंत ऋतुरे कोइली तार कुहू कुहू गुंजरण द्वारा आमको रोमांचित करे एवं तार से कुहू कुहू तान रे सुदूर सुदूर हेब्रिडिस द्वीपपुंज पाखरे थिबा समुद्र तार नीरवता भंग करे। ताठारु मध्य आहुरी रोमांचकर से एकाकिनी पहाड़ी कन्यार संगीतर स्वर पुणी आरबीय मरु प्रांतर रे पथिक दलर क्लांति को दूर करुथुबा से नाइटिंगेल रो गीतर स्वर ठारू मध्य से एकाकिनी पहाड़ी कन्यार स्वर आहुरी रोमांचकर आहुरी मधुर। Will no one tell me what she sings? Perhaps the plaintive numbers flow for old unhappy far of things and battle long ago.
पेराप्स माने हला बोध हुए प्लेंटिफ दुखदायक नंबर्स माने संगीत अनहैप्पी अप्रीतिकर फार अफ अतीतर बैटल युद्ध विभीषिका। तो कवि एठारे कहउचंती जे मते केही कहि पारिबेनी से झीटी कौन गाउथिला बोधे ता संगीत शुणी लगुला से किछि दुखदायक गीत गाउछि अतीतर किछि पुराना अप्रीतिकर युद्ध विभीषिका को नहीं से संगीत माध्यम रे परिवेषण करुछि। कवि यह हृदबोध करिसंती और इज इट सम मोर हम्बली फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे सम नेचुरल सोरो लॉस और पेन दैट हैज बीन एंड मे बी अगेन। आ पुणी कौन से अनुमान करिसंती जे साधारण गाथा कविता हो पारे जहाँकि आजिकार चिरपरिचित घटना रे परिणत होइछि पुणी केतेक प्राकृतिक विपर्यय दुख एवं जंत्रणा को नहीं से संगीत परिवेषण करुथाई पारे जहाँकि अतीत रे घटी जाइछि एवं भविष्यत रे पुणी घटी पारे। अर्थात से झीर संगीत से करुण स्वर शुणी कवि एठारे अनुमान करिसंती से भाषा तो से निजे जानी नाहंती तेणुक से निजे अनुमान करी कहिसंती जे से बोधे दुखद संगीत गाउछि पुराना अप्रीतिकर अतीतर युद्ध विभीषिका को नहीं बोधे से संगीत परिवेषण करुछि किंबा साधारण गाथा को नहीं जहाँकि आजिकार चिरपरिचित घटना रे परिणत होइछि से उपरे से गीत गाउथाई पारे पुणी केतेक दुख विपर्यय एवं जंत्रणा को नहीं जहाँकि अतीत रे घटी जाइछि एवं पुणी थरे घटी पारे से उपरे जटी गीत गाउथाई पारे। एमती अनेक कल्पना जल्पना से करिसंती। व्हाट एवर द थीम द maiden sang as if her song could have no ending. I saw her singing at her work and over the sickle bending. थीम माने हला विषय वस्तु मेडन माने हला झियो सिकिल माने हला दा बेंड माने नई पड़िबा। व्हाट एवर द थीम द मेडन sang विषय वस्तु जहाँ भी हो जहाँ है ना कहीं झियोटी गाइला एज इफ हर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग आउ ता संगीत शुणी एमती लगुला ता संगीतर कौन परिसमाप्ति नाही। आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क एंड ओवर द सिकिल बेंडिंग। तो से कवि कहते मु ताकू देखिली जे सी काम करुला नई पड़ी दारे शस्य काटी काटी बांधी बांधी से गीत गाई गाई शस्यर अमल करुला। I listened motionless and still, and as I mounted up the hill, the music in my heart I bore long after it was heard no more. तापर से कहते मु शुणिली स्थिर एवं स्थाणु हो गली आउ जेते बेले मु पर्वत ऊपर को चढ़ा को आरंभ कली से संगीत को मोर हृदय रे बहन करी अर्थात मु संगीत शुणी शुणी पहाड़ ऊपर को चढ़ा को लगिली। दीर्घ समय पर पहाड़ शीर्ष को जीवा पर आउ से गीतर स्वर शुभागला ना। तो अर्थात ठारे आम विस्तार भाव में आलोचना करवा जे विषय वस्तु जहाँ है ना कहीं झीटी गाइला अर्थात कवि झीर भाषा जानी नथिबारु को भाषा रे झील गीत गाउछि जानी नथिबारु से खाली अनुभव करिसंती कल्पना करिसंती आ कहिसंती जे विषय वस्तु जहाँ है ना कहीं झीटी गाइला आ ता गीत शुणी एमती लगुला जे ता गीतर कौन परिसमाप्ति नाही। मु ताकू देखी सी गीत गाई गाई नई पड़ी दारे शस्य काटुछि एवं बांधुछि अमल करुछि आ ता गीत शुणी मो स्थिर एवं स्थाणु हो गली। ता संगीत शुणी शुणी जेते बेले मु पहाड़ को चढ़ा को लगिली मो हृदय
ତା ସଙ୍ଗୀତକୁ ବହନ କରି ମୁଁ ଚଢ଼ୁଥିଲି, ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ଗୀତ ଶୁଣି ଶୁଣି ପାହାଡ଼ ଉପରକୁ ଚଢ଼ୁଥିଲି। କିଛି ସମୟ ଯିବା ପରେ ସେ ପାହାଡ଼ ଉପରକୁ ଯେତେବେଳେ ଆଗେଇ ଗଲେ, ପାହାଡ଼ ଶୀର୍ଷକୁ ପହଞ୍ଚିବା ବେଳକୁ ସେ ଝିଅର କଣ୍ଠସ୍ୱର ଓ ସଙ୍ଗୀତ ଆଦି ଶୁଣାଗଲା ନାହିଁ। ଆଶା କରୁଛି ଏହିସବୁ ଷ୍ଟାଞ୍ଜା ଗୁଡ଼ିକ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିଥିବ। ଧନ୍ୟବାଦ।